आपको या फिर आपके बच्चों को अक्सर हिचकियाँ यानी कि हिकअप्स आते हैं, तो परेशान नहीं होना है भाई। ये जो स्ट्रो जैसा दिखने वाला आप गैजेट देख रहे हैं, उससे आप हिकअप्स को भगा सकते हैं। बस आपको आधा ग्लास पानी पीना है इससे, और आपका हिकअप्स यानी कि हिचकियाँ दूर हो जाएगा। अगर आपको इसको खरीदना है तो गूगल पर जाइए, हिकअवे सर्च कीजिए, वहां पर जाके आप इसको खरीद पाएंगे। ऐसे ही और नए गैजेट वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।